Hi funfellows, welcome back to our channel. How are you? So today we have another vlog in Pakistan and we're going to the northern areas, so enjoy. Hi funfellows, so today we're gonna go to the mountains and we're going to live there for 3 days. So now we're just on our way, so I'll see you. Isha. Oh my god. निकलने वाली कोशिश करो जैसे ये सैलाब है, वो देखो, वो सड़क से देखो। Oh my god, या अल्लाह खैर। Maybe it's getting more यार। इस तरफ ज़्यादा, उस तरफ तो कम है कम। नहीं, उस तरफ भी सही जा रही है यार, लेकिन ये जो है ना खतरनाक है, जितनी फ्लो में पानी जा रहा है ना versus automatic खान या वो सड़क के गाड़ियाँ खराब हो जाएंगी। वो देखो, अच्छा उस साइड पे भी निकल रहा है यार, वो देखो, वो प्रेशर नहीं दे रही सड़क से। नजर आ रहा है। हमने उधर जाना है, पता नहीं जो वो ये रास्ता बता रही है उधर से चलो। ये उधर से ही बता रहा है खाना, इसी साइड से। ये देखो, वो देखे सड़क पे, ये नीचे से कोई वो या तो पाइप फटा हुआ है, कुछ है। पाइप नहीं फटा, हाँ नीचे दरिया है, इर्द गिर्द सारे नाले हैं ना इसके। वो देखो गाड़ी कहाँ चली गई। आप उन पर ऑर्डर करो फिर। ये सामने देख रहे हैं। Can I put this down थोड़ा सा? आपने उल्टे हाथ जाना है। हमें तो उल्टे हाथ थे क्या वो। जहाँ पे ऊपर जा रही है ना गाड़ियाँ, उस साइड पे बता रहा है। और ये देखा बंदा ऊपर खड़ा हुआ उसके पानी के पास। वो देखे उसकी गाड़ी का उतर गया आगे से, नजर आया सब। वो मोटर बाइक पे है क्योंकि ये रास्ता इन्होंने बंद किया हुआ है, ये वाला। किधर आप देखें हाला जरा, ये देखें यहाँ पे जहाँ पे गाड़ी है, और वो ऊपर से आ रहा है बरसा, ऊपर से इतना ज्यादा पानी आ रहा है, यहाँ से भी इकट्ठा होकर वहाँ पे भी, यहाँ पे एकदम से हो रहा है। ये देखे नीचे, ये देखे वो यहाँ पे खड़ा हुआ है यार, इधर भी खड़ा हुआ है। वो उधर देखे बरसा, वहाँ से भी सारा आ रहा है। ये थोड़ी ऊंचाई आ जाएगी ना तो इधर पानी कम होगा। हाँ बस इधर कम हो गया। उस साइड पे है, उस साइड पे ये फ्लो देखे पानी का। मौलवी साहब को कॉल करो जरा। ये डिफेंस की तरफ रास्ते है, उधर आगे से भी आ रहा है, आगे से पानी बहुत ज्यादा आ रहा है, बहुत ज्यादा आ रहा है। ये देखें, ये क्या है? हाला ये देखें, अगर ये फ्लो भी कम। मौलवी साहब की चक्कर है, पानी कितों आ गया ना। अभी ये देखे, मौलवी साहब तुसी मेरे पीछे ही हो। ये देखें, खाला का भी इतना पानी आया। मौलवी साहब पीछे ही रहना जे मेरे। उस साइड पे थोड़ा सा क्लीन है यार, इतना पानी। कोई मसला हुआ है ये कटरों के अंदर से पानी बाहर आ रहा है। वो देखो ऊपर तक पानी है। हम इधर रात तो इतनी सुनो तो मौलवी अंकल हमारे पीछे है। हाँ तो ठीक है ना। So we are picking up Gugu Butt from Bele Boys. Hello guys, we are back with a new video.
हमने कर दिया, हम रास्ते में हैं। हम रास्ते में हैं। हम कहीं जा रहे हैं। वेट जो वो करने वो जो आपके पैरों पे रस्सी बांधते हैं फिर आपको घाट नीचे फेंक देते हैं। बहुत मजा आएगा। मामा कितने दूर है? अभी तो पार्टी शुरू हुई है। गाना लगा मामा? गाना लगा? तौबा करो, ये गाने नहीं सुनने चाहिए। मानी चाचू जरा वॉल्यूम तेज करें। So, हम यहाँ पे वो फ्लैट ढूंढ रहे हैं और गुग्गू बट है ना, उसको लग रहा है कि फ्लैट इसको मिल गया, लेकिन उसको समझ नहीं आ रही, सारे एक जैसे लग रहे हैं। अब वो रैंडम फ्लैट्स को चाबी लगा के देखेगा। हाँ जी, इधर ही है कहीं। निकले? So, now they're looking for the flat. ईशा ऊपर करो। इधर ठंड है बहुत। नहीं बहुत नहीं है, नॉर्मल है। सही है। सोची किसी और का घर अंदर चाबी डालने की कोशिश कर रहा है। That's moving. दादी मिल गया? So we are here. It's so cold. It's not cold. It's cold. Very cold. चलो।